These Chudmaharanis, they do a lot of doing computer intrusion from underneath. So I to make this video of my difficulties on AI. You see this, my day and night. कोशिश कैसे करके मेरे को लाइफ मेंटेन प्लस हाथ में रख के इसको करना पड़ता है. ओ तो पीपल जो है ना, ये चुद महारानीस इतना बज्जात होता है. मैं इसको स्पीड को थोड़ा बढ़ाना चाहता हूँ, जैसे मैं आपको दिखाऊंगा बढ़ा के जो मेरा के किस तरह का मतलब कंडीशन में रख के, और कंडीशन में मेरा शरीर के ऊपर मेरा भा ओन ब्रदर क्राजिन्स सुपर इम्पोज विथ मेटालिक ट्विस्टिंग माई आर्थ इन आर बॉडी ड्रैगिंग फ्रॉम माई 2 किलोमीटर्स एवे ब्रदर्स 100 किलोमीटर्स एवे ब्रदर्स माई नेफ्यूज माई सिस्टर my relatives, my uncles, maternal uncles, etc. Then you have to see, to meditate in such a difficult posture, to maintain my head and sit will be very big difficult. And a lot of crisis, lot of severe, I am now faced towards northeast, where to do on my maternal uncle, my home, Baladip, Naranpur, etc. Kamar Poko, Ramakrishna Paramahamsa Dev, near surrounding places, that earth in are so severe that they, you see this, I have been become so engaged and bending my body, then I am again becoming sudden to upright and expressing anguish with plus. If you see this, my plus, red plus. As they to barring my, if you to see this, I am fighting again, changing my direction. You see my face. For the whole people, world people, I to behave with this plus to cut and to pinch their heads underneath people in minute manner. You will see that as if I am my this yogic posture. And what my body has in to remain fasting. Fasting after fasting, there is a little chance to get drink or eat. So it is a horrible condition. They are putting 5 to 10,000 people continuously on my body. It is run in 4x speed. So I am almost become sleepy. So it is very difficult. I may fall down, they may underneath mine. Mother goes to ask me, you know, suggest me, you lie down, you see it, you do not see it, you will fall down, you fell down by them. Then I to ask for some time as the mother advised me to take rest. So it was that 28th, and that day Swamiji was not able to reach me. Then he asked me, probably after some time, I was waiting for Gaurinath Anandaji. So it has become so horrible to maintain my life in the yogic matter. I to pervade and cut Arthinar, that hard certification. It has become horrible, and on this door, so many people are coming for money. Give money, some do charity, then you have to take posture. As they asked me to take rest, suddenly I had to take rest. Go sleep down. So I had to switch light off. I had to take rest. That will not be able to see this man, because I have made my mommy look underneath the bulgars, put up karo, switch put up karo. They should not see your figure. And your location from the remote by their machine cannot trace you. So this is today. Now I am going on the previous day. Previous day, so my isme time mein aao. Is time mein wo Swamiji aaj aaye nahi hai.
तो आई वॉज इन कंप्यूटर फॉर लॉन्ग पीरियड टू वर्क इन दिस टाइम टू मेक माई कंप्यूटर वर्क टू वीडियो पोस्टिंग एक्सेट्रा से लॉट ऑफ क्राइसिस सीवियर प्रॉब्लम आई वॉज फॉर अर्जेंट वीडियो अपलोडिंग वेरी ट्रिमेंडस लोड ऑन माई बॉडी एंड यू सी दिस अगेन आई हैव टू पुट दिस बॉडी ऑफ देयर to snatch their underneath attack, the heads of these demons. But culprit Indian Bengali, Bidhan Chandra Kisi Vishwavidyalaya ka Amit Dukwal, Amit Dukwal kaha tha, cho Amit De, Asit De, wo Alak Singh Rai, Manish Singh Rai ka bhatije, Vikas Singh Rai, then it is a Ohitos, then Atis Singh Rai, Bimal Ghosh, then Sudhanshu, then Subhash, देवज्योति देनी स्तुजित देन दीपंकर चक्रवर्ती गोड़ाए सो मेनी पीपल्स आर वेरी मच रॉन्ग दो सो यू आई वॉज टू टेक बोथ देन देन आई टू इफ स्वामीजी टू कम रीच नो स्वामीजी हैज नॉट कम ए स्वामीजी हैज कम स्वामीजी हैज रीच्ड आई टू आस्क दैट यू टेक यू वॉज टू कंसल्ट लिटिल न्यूज So he is on his own to consult my book also to see book and then to take rest. Swami Gaurinathananda is only best. He to sit my place, he to take that in this your room, in a room within a room. So there is not demon sent. Cursing heat and radiation that is intolerable. So I to थोड़े से स्पीड अप बढ़ाता हूँ इसको तो बढ़ा लेते हैं कितना देखता फिर देखिए इनको कितना डिजीनेस आ रहा है इज ए ह्यूज ऑल्सो अनएबल टू सीट हेयर वेरी डिफिकल्ट उनको मन में वो कैसे प्रॉब्लम कर रहा है वो उसको डिस्क्राइब कर रहा है कभी कभी वो मोदी का जैसे उनका हेड आ रहा है उनके सिर पर रामकृष्ण मिशन का गोविंदनाथानंद जी तो हॉरिबल कंडीशन होता कभी कोई सीट मेरा एक कमरा में जो भी कमरे में बैठ नहीं सकते इतना अटैक होता देखिए ये कितना डिजीनेस होता फिर मैं आता मेरे को कहता आप सो जाइए लेट जाइए वो दी ही इज नॉट टू स्लीप और लाई डाउन ऑन द डे टाइम आई बिन रिक्वेस्ट यू ब्लेस्ड To take some rest on my combos and take rest and I put on this light switch off कर देता हूँ लेकिन वो नहीं सोते हैं वो बैठे रहते इतना इतना देखिए डिजीनेस कितना डिजीनेस डिफिकल्टी होता ओहो हॉरिबल करता हॉरिबल टर्चर हॉरिबल टर्चर करता मामी लोग उनको देख देख के रोते हैं इतना टर्चर करता फिर टी वी में आता है फिर वो बैठते हैं मतलब एक टेलीविज़न सेंटर को कभी बोर हो जाता है न्यूज़ को देखता है तो फिर उसको टाइम पास करते हैं ना बैठे रहना उनके लिए बहुत हॉरिबल होता तो उसके बाद फिर मैं इनको एकॉम्पनी करने आने में एक घंटा लग जाता कम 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 से कम मैं उधर से उनको थोड़ा रक्षा करूँ तो देखिए मैं 2 बज गया नहीं आ पाया वो फिर स्वामी जी बाथरूम गए तो स्वामी जी रिटर्न आ गए तब तक भी मैं नहीं आ पाया तब मैं आ गया तो गुस्से में मैं कुछ काम करने को स्वामी जी को कह रहा मैं थोड़ा काम कर लेता हूँ थोड़ी देर मैंने काम किया उसके बाद स्वामी जी कह रहे आप रेस्ट करो तो आप गिर जाएंगे बिल्कुल मैं ये गिर जाता मेरा इतना बॉडी में प्रेशर ये बॉडी में इतना प्रेशर हुई था मैं गिर जाने की कोशिश होगी मामी कह रहे तो वो कंप्यूटर छोड़ दे वो एफेक्शनेट में वो नीचे से कहते वो गिर जाएगा उनको मामी बहन लोगों को कहते ए उनको कहो बैठ जाएगा गिर जाएगा तो मैं देखो तुरंत आके ना वो फिर स्वामी जी कहते आप लेट जाइयो गुरु जी कहता फिर मैंने देखो उनके रिक्वेस्ट में मैं लेट नहीं जाता हूँ मैं कहना हाँ लेट जाता हूँ मैं उसमें क्विक करता हूँ फिर वो स्वामी जी बाहर जाता है फिर आता है फिर आप बैठते हैं मैं थोड़ी देर बैठता हूँ फिर
मैं सो जाता हूँ लेट में, बैठन नित्य बैठे रहता हूँ, उनको ऊपर बैठने देता हूँ, लेकिन किसी हालत में बैठे रहना मुश्किल होता। फिर मैं लेट जाता हूँ, सो जाता हूँ, सब जी कहते आप लेट सो जा, फिर मैंने देखिए आप सोने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं सो जाता हूँ, लेकिन मैं सोचता हूँ मेरे से ये 10 साल उम्र ज़्यादा है, मेरे सहरन है वो भी स्वामी जी है। फिर मैं कंप्यूटर में कुछ समय बैठ गया तो स्वामी जी को मैं कुछ समय कोच मतलब कन्वे किया, जो देखिए ये अंडरनीथ का इतना प्रॉब्लम है, इसको तो रिपोर्ट करना चाहिए। फिर उन कहते नहीं आप रेस्ट करो, रेस्ट करो, रेस्ट करो, रेस्ट करो, आप टायर्ड हैं, टायर्ड हैं, आपको बहुत प्रेशर हो रहा। तो दोनों में इतना डिस मतलब ये रहते। फिर स्वामी जी आके बैठा, ओ स्वामी जी तब तक बैठे रहे कर, मेरे को सेम फीलिंग होता, मैं नहीं इतना देता, मतलब कमरा ऑन करके बैठा रहे ना। फिर स्वामी जी को छोड़ना पड़ता है, स्वामी जी फिर कह रहे मैं चलता हूँ। मैंने सोचा चलिए मैं छोड़ता हूँ, छोड़ देता हूँ, क्योंकि वो ये हो रहा था थंडरिंग चांस होता है, रेन आ जाता है। तो फिर मैं हम लोग बाहर जाते हैं, तो बाहर स्वामी जी इधर रहते, फिर 4:15 तक मतलब हो जाता है ना, वो स्वामी जी बाहर आते हैं। मैं भी आया था, स्वामी जी भी आया था, वो स्वामी जी को पैसा देने में निकलता, दोनों आया था। फिर स्वामी जी को पैसा निकालना देना पड़ता, स्वामी जी कहते पैसा दिखा के मत दीजिए। फिर देखिए स्वामी जी भी आया था, हम भी आया था, खोलते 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 वो अभी तक खुला नहीं, तो ये देखिए स्वामी जी अभी जाने के लिए तैयार हुआ। तो फिर मैं इसको स्पीड को इसको थोड़ी देर के लिए स्वामी जी बाहर आएंगे, तो मैं उनको पेमेंट देने के लिए पैसे, हम भी आएंगे। स्वामी जी निकला, वो अपना चलने के लिए जूता पहन रहे हैं, तैयार हो रहा है, क्योंकि क्लाउड आ जाएगा। मैं थोड़ा उनको दक्षिणा पैसा खाने के लिए दूंगा सोचता है वो, ये 27 तारीख का बात हो रहा है। फिर स्वामी जी धीरे धीरे चलता है, उनका सिर दर्द होता है, उनको सिर को छोड़ना पड़ता है। फिर मैं पैसा निकाल के जल्दी निकाल के आता है, तो देर हो जाता है, उतना देर तक वो उधर चलता है, मेरे को पैसा निकालने में थोड़ा टाइम लगता है। तो फिर मैं पैसा निकाल के आते हैं, तो 2-3 मिनट तो टैंक खुल के पैसा निकालना पड़ता ना, वो आ जाता है तब। तो फिर पैसा देने में मैं गया, तो उसके बाद फिर और एक प्रीवियस दे चलो, ओ स्वामी जी तब तक आ जाता है इधर तक, मैं इसको चेंज करता हूँ एक मेज। तब तक मैं एक कमरे में काम करता है ना, तो स्वामी जी आ गए, वो सुबह 26 तारीख को आ गया, तो भोजन करवाया। तो उसके बाद स्वामी जी से थोड़ा ये लोग झगड़ा झाटी कर लिया, हमारा बच्चा लोग, तो फिर स्वामी जी नहीं आया 2-4 दिन। फिर शाम को आता था, वो 2-3 दिन नहीं आ रहा है। तो फिर मैं उनको बहुत सारे बातों डिस्क्राइब करते हैं, जितना प्रॉब्लम होता है सुनते हैं मेरा बात को, ये करता है वो, प्लास लेके मैं कैंची दे के वो काटते हैं, ये हो बहुत प्रॉब्लम होता है, वो कैंची से मैं काटता हूँ 8-3 आर को, हॉरिबल कंडीशन होता। तो मैं उसको ठीक करके स्वामी जी को बोलते, स्वामी जी भाई, स्वामी जी से कुछ बात होता है, फिर स्वामी जी को रिक्वेस्ट करता है आप रेस्ट करिए, मैं थोड़ा भोजन करके, आप भोजन कर लिए, तो क्या मेरे को भोजन करने के लिए भेजते हैं, मैं भोजन में जाता हूँ। फिर आता वो ही कलर आता है, वो फिर कंप्यूटर में बैठ गया, तो फिर वो आया, ओ स्वामी जी बाहर, स्वामी जी का आसन है, स्वामी जी आ गया, स्वामी जी आ गया। तो स्वामी जी को बोला आप सो जाओ, लेट जाओ, थोड़ी देर स्वामी जी लेट जाते हैं। तो उस टाइम में आधी तूफान चलता, चलो वो फिर स्वामी जी गया,
वो स्वामी जी अभी भी है। तो फिर स्वामी जी थे उधर आए, स्वामी जी वहाँ बैठे हुए थे। वो उस दिन में तूफान हो रहा था, तो मैंने मेरे को कहा अभी तूफान का क्या कंडीशन है बताइए। मैंने कहा मैं इंटरनेट देख लेता हूँ। मैंने तो उसको बहुत टिल्ट करने की कोशिश किया, उस तरीब झारखंड की तरफ जा रहा है आप देखिए। थोड़ा आधा देर गए, आधा घंटे के बाद वो स्वामी जी निकल पड़ते हैं, वो निकल पड़ते हैं फिर उधर उठ के बैठे। तो फिर स्वामी जी को छोड़ दिए, वो स्वामी जी निकलते ना स्वामी जानते हैं। ओ स्वामी जी उधर गेला, फिर स्वामी जी कह रहे मैं चलता हूँ, जल्दी करने लगा स्वामी जी चलता। तो कह रहे मैंने को ना तो ठीक है चलो, तो चलते सभी थोड़ी देर बैठा। तो फिर मैं भी आया कंप्यूटर में बैठा, स्वामी जी छूटी। स्वामी जी कहते मैं चलता हूँ, मैं ठीक है आप चलिए। वो फिर इसको लपेट लिया, फिर तो पैक करके वो बैग में रखा है। तो मैं थोड़ा जो दिना कंप्यूटर काम करना था मैं कर लिया, करके बस वो छोड़ा। वो उतने दिन तो बोलते छोड़ी दिला उसको, फिर स्वामी जी को बाहर आके छोड़ा। तो एवर गया वो उतने दिन तो चले गया। मैं फिर अभी PBHD में जाता वो 25 तारीख को, तो 25 तारीख को वो फिर 1-2 बजे से 11 बजे देखना पड़ता। स्वामी जी आ गए, उस दिन तो काफ़ी बारिश हो रहा था, वो तो पूरा रेनी सीजन था। इनका भोजन हो गया, मेरा भोजन नहीं हुआ था, मैं कंप्यूटर में काम कर रहा था। तो फिर वो इधर ना तो आया, फिर गया इधर पूरा होल नाइट इधर ही थे, वो पूरा नाइट इधर ही रहा। तो फिर शाम तो बैठे 8 बजे तक, तो वो बैठे रहे। फिर 9 बजे उनको मैं सुला दिया, स्वामी जी को लाइट ऑफ कर दिया। तो स्वामी जी तैयार हो गया, मैंने स्वामी जी आप सो जाइए, मैं अभी तो उधर सो जाता हूँ। तो फिर वो मैं एक दिन और बढ़ा दिला। तो इसको एक दिन स्वामी जी आया, वो स्वामी जी आ गए, स्वामी जी आ गए। वो 23 तारीख को था। तो स्वामी जी को इतना बेटर रहना बहुत प्रॉब्लम होता, तो उस दिन कारण नहीं था, वो लोड शेडिंग होता रहा। फिर मैं और एक दिन आगे बढ़ा, मैं आया 19-5 तारीख को। तो ये तो ये शाम का है, मैं 11 बजे देखता हूँ स्वामी जी पहुँच गया। स्वामी जी पहुँच गया था तो वो अंधेरा थोड़ा थोड़ा था। ये तो 22 तारीख का है। तो फिर स्वामी जी रहा, ओ 22 तारीख को रहा। बार फिर मैंने और एक बहुत तो दिन देखा। ओ फिर स्वामी जी आ गया, स्वामी जी अभी आए नहीं, अभी आ गया। 21 तारीख को स्वामी जी पहुँच गया। तो मैंने बोला मैंने आप स्वामी जी हाथ धो लीजिए, अब रेडी हो जाइए, मैं ये कर लेता हूँ। तो स्वामी जी उनके भोजन के लिए जा गया, अभी भोजन टाइम हो रहा है, मैंने अभी जल्दी कर ही दीजिए, मैं अभी आता हूँ बोल के वो जाते हैं। वो अपना भोजन पानी करते हैं, तो तब तक वो आगे तैयार हो गया। फिर 11 बजे तक है उनका भोजन का टाइम होता है, वो भोजन खाने जाता, फिर थोड़ा बिजी होता। तो लाइट मैं उनको लाइट ऑफ करा देता है, लाइट ऑफ करके बैठो, ये जो स्वामी जी आके बैठे ना लाइट ऑफ करके बैठो। तो इस तरह का वो इधर बैठा, वो भी ड्रूलिंग होता है, मैं देख के बहुत मेरे को तकलीफ होता है, बैठे नहीं रह पाता है, बैठे नहीं रह पाता। ओ फिर बहुत तकलीफ होता है, मामी लोग कहते उनको छोड़ो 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 छोड़ो, फिर वो छोड़ देता है। फिर स्वामी जी को छोड़ के वो लोग दिन गोलोक उठाना, वो स्वामी जी को छोड़ा ए थोड़ा देर में, फिर छोड़ा कहते आप सो जाइयो। फिर और एक दिन आगे देखो 19 तारीख को स्वामी जी आ गए। स्वामी जी 11 बजे तक आ जाते थे, उस दिन आए देरी में आए, आ गए स्वामी जी। स्वामी जी 19 तारीख को आ गए। फिर स्वामी जी यहाँ बैठे रहे,
स्वामी जी 1 बजे तक बैठे रहे, 2 बजे तक बैठे रहे, 3 बजे तक बैठे रहे, टीवी देखते रहे, मैं थोड़ा कंप्यूटर में काम करता हूँ, उनको 4 बजे छोड़ देना पड़ता, तो 4:30 बजे वो निकलते हैं। तो कहते मेरा टाइम हो गया, जिस दिन बस में चलते थे तो 4 बजे उनको छोड़ देता था। तो फिर आया एक दिन, गया तो 18 तारीख को फिर आया, स्वामी जी आ गए 18 तारीख को, इसे टाइम आ गया। ये रामजीवनपुर से आना पड़ता ना, वो इकला वो स्वामी जी बैठे हुए हैं, थोड़ा कपड़ा फपड़ा खुले गर्म लग रहा है, बहुत तकलीफ करता है महामी, इतना वहाँ से ड्रूलिंग देखते हैं, मेरे लिए वेट करते हैं कब आऊँगा, मैं भी थोड़ा काम दम करता हूँ गुस्से में, क्योंकि उनको भगाने के ओ माटी नीचे से इतना तकलीफ करता है, फिर छोड़ देता है। फिर स्वामी जी का जाने का वो 4 बजे करीब निकलते हैं, तो बहुत तकलीफ होता है, सिर दर्द होता है। देखिए वो सिर में हाथ रखा के सिर दर्द करते, मैं उठता हूँ, मैंने चलिए छोड़ता हूँ, इतना टॉर्चर होता है वो अंदर में पीछे से। फिर मैंने अभी फिर एक दिन बाद को देखा था, वो फिर आया 17 तारीख को, 17 तारीख 5 बजे तक थे वो, 16 तारीख तो। तो फिर स्वामी जी उस दिन थोड़ी देर 5 बजे निकलूँगा बोले, तो मैं 5 बजे निकलूँगा, तो स्वामी जी थे उस दिन ओ एवले वो तो गाड़ी वाले कही थे ना, ये केवला बहुत बैठ गया, ये बच्चा सोरा स्वामी जी के साथ उल्टा पल्टा कर लिया। तो ये स्वामी जी तो इस दिन का है वो बढ़ गया, अंधेरा है, काला लोड शेडिंग चले गया, वो आंधी तूफान हो रहा है, स्वामी जी बैठ गया, 2 बजे खाना खा कर बैठा के बैठ, तो बैठा स्वामी जी को बैठा, हम भी वो कर दिया, स्वामी जी बैठे वो भी दोनों बैठ गया। ये था 15 तारीख को। फिर स्वामी जी को मैं छोड़ता, मैं तो अपने हिसाब से काम करता है, वो उनको भोजन पानी करा देता है, 3 बजे तक चलता है, कहीं कहीं दिन 4 बजे चलता है, वो चल देते थे। अभी लाइट ऑफ करके बैठा है हम लोग, 4 बजे करीब करीब बैठते हैं वो, कभी कभी 5 बजे तक बैठते हैं। स्वामी जी कहते अभी चलता हूँ, तो इस तरह का चलता रहता चलो। ओक बार एक और 13 तारीख को देखो, 13 स्वामी जी को ऑफ कर दिया मैंने, मैं ऑफ करके वो कमरा ऑफ करके गया, स्वामी जी आया स्वामी जी 14 तारीख को। तो फिर इस तरह का बैठते रहा, उनका पोशाक देखे अलग अलग हुई था। तो और एक दिन आगे देखे 13 स्वामी पहुँच गया, स्वामी जी पहुँचा, स्वामी जी उस टाइम बैग बाहर रखते, तो आज देरी करते, वो बैंक में पैसा उठाने ले चले गया था, उनको वो बैंक में पैसा उठाने ले गए, वो एक दिन आया नहीं था, वो बैंक को ले, इसमें बैंक को पैसे का चक्कर था ना, वो पैसा लेने गया। तो ये कभी कभी कहता था मैं आज नहीं आ पाऊँगा कल आऊँगा, तो तेरा वो आया 17, वो पैसा उठा के आया 11 तारीख को, थोड़ी देर बैठा वो बैठा, तो जाने के लिए तैयार हो गया, मैंने उनको छोड़ा 5 बजे तक रहे, उस दिन 5 बजे रहता है, मैं नीचे बैठा उनको चेयर में बैठते देते, मैं नीचे बैठा रहता, वो उसको बाद ही छोड़ ही दिया, 5 बजे को उठा दिया छोड़ ही दिया, तो अभी जाए नहीं। फिर वो थोड़ी देर 5 बजे तक, 5 बजे तक वेट करते तो चलता है, कह मैं चलता हूँ, ठीक चलो, वो प्रणाम करने आ गया थे, हमको प्रणाम करते थे, गुरु जी करके प्रणाम कर लिया, वो प्रणाम करके वो चलते, वो बल में आता हूँ। तो अरे वो तो गेलो एक दिन गेलो प्रणाम कर ले, वो हर दिन को प्रणाम करना पड़ता है, वो सुनते नहीं, मैं प्रणाम नहीं करी वो करी नहीं करते, वो
एक बार एक तारीख को, ये कब से शुरू हुआ? एक तारीख को पहले से आते हैं, फिर मैंने इनको, वो बाहर बैठते थे पहले तो उधर नीचे बैठते थे, उधर रहते थे, तो उसके बाद ओ तुम्हारे एक तारीख, हाँ पाँच से सात तुम करो एक, हाँ आ गए थे, आने थे 3 बजे तक आया था, वो बैठते थे, ये लोग तो चेयर में अपना चैट कर लेके बैठते थे। वो मैं कंप्यूटर में काम करता था, वो कभी कभी बाहर बैठते थे, उनको बाहर बैठता था, तो ये जो बाहर बैठते थे ना वो पेड़ के नीचे बैठते थे, देखा देखा कब से अंदर बैठते थे, एक है गड़बड़ कर जा आगे जाने नहीं देता, वो देखो आगे नहीं जाती है, डेट को चेंज करी थी, ए डेट डेट चुदिर बच्चा को इतना तकलीफ हुई था ना, डेट को चेंज करी थी, अच्छा चलो अच्छा देखते थे कैमरे चेंज कर, कैमरा हाँ चेंज कर, ओ मेरे को देखा वो साला कैमरा नहीं रिकॉर्ड करके दिखाई थे ना, चूद महारानी हुई था साला चुदिर बच्चा। ये चूद महारानी बच्चा इतना चुदुर बुदुर करते ना, वो साला क्रिमिनल हुई था। चल